قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وخير مما يجمعون صدق الله ومولانا العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يفقهوا قولي يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا اننا وانني في بحر من مغرقكم قد يديس الا ناش قالنا لي خمسة نطفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما سيدا زهرا سلام عليها یا حضرت سیدہ میرا لال پاک بہاول شیر کلندر ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما بابا سے بلند درود شریف دل نذرانہ پیش کرو السلام صلات و سلام علیک یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا نور اللہ صلات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا رحمت للعالمین ہر قسم کی حمد و ثنا تو بعد درود نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم علی پاک مقدس مطہر بارگاہ لی اللہ نے نذرانہ عقیدت و محبت پیش کرنے تو بعد پروقار تقریب صحیح ذکر میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جڑا مانا دے شہر پٹھان چک دندر انقاد پذیر ہے مسند صدارت صاحب زادہ والا شان پیر طریقت رابر شریف حضرت صاحب زادہ پیر محمد یار دامت برکاتم العالیہ آستانہ علیہ پیر عبدالحکیم میرے مسلک دی عظیم بہار فخر اہل سنت نازشی اہل سنت حضرت صاحبزادہ حضرت علامہ مولانا قاری محمد شہباز رضوی صاحب دامت برکاتم العالیہ ثنا خان مصطفیٰ محمد یوسف قادری نقیب محفل نقیب صغیر در زہرا محترم المقام صاحبزادہ قاری عبدالقدوس صاحب اللہ اپنا برکت عطا فرمائے علماء مشائخ میرے تو پہلے بھی حضرت صاحب نے بڑا خوبصورت حضرت علامہ مولانا قاری ابرار احمد صاحب سیدی امام خطیب جامع مسجد عبدالحکیم اتنے احباب تشریف لے کے آئے اللہ سب دعانا قبول فرمائے ملک صدام صاحب اور انہوں نے پوری ٹیم اس بادی مبارک بادی مستحق ہے تیرے ہر سال ذکر میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا اہتمام انتظام کر دینے اللہ سب نو برکت عطا فرمائے اسی گاؤں والے بھی بڑے اچھے لوگ ہو بڑے چنگے لوگ ہو یہ بڑا پرفتن دور ہے بڑا مشکل ٹائم جا رہا ہے بندیاں کو ٹائم نہیں ہوتا کسی اپنے والے ٹر جائیے تو اپنے وال جانا بھی ہے تو کوئی نہ کوئی دنیا دے معاملات ہی گلے شکوے ہی نہیں رات دے تقریباً ڈیڑھ ہو گیا ہے اے والا ڈبا چل رہے ہیں آواز نہیں دی آ رہی ہے آواز آ رہی ہے جی جی وہ آواز ہی نہ دی انہوں نے آواز نہیں آ رہی کیونکہ پڑھنے والے پتہ لگ جا نا کہڑا پہلی گھر ہے پچھلے سال بھی میرا خیال ہے حضرت شہباز رضوی صاحب فرمایا پچھلے سال بھی میں تقریر کے دوران ہی کیا سی کہ پہیا ڈبے نہیں چلتے تو بندے اللہ پہ یوسف پروڈکشن ساؤنڈ والے اللہ انہوں نے برکت دے انہوں میں تھوڑا جا کرو ذرا سیدھا پدر اللہ تم برکت دے تاڑے رزق بڑا اچھا ساؤنڈ ہے بابے جی وقار
काफ़ी टाइम हो गया तकरीबन घंटा डेढ़ तो मैनू भी बैठे हो गया और तुसी बड़ा मुहब्बत और खलूस और मुहब्बत ना बैठे रहे हो। पाकिस्तान दे विच अजीम नाम है मास्टर न्यूज़ एच डी वाले दा मलक निसार हैं आवान साहब जिहड़े वीडियो बना रहे हैं इन्होंने बहुत बहुत खुताबा बड़े बड़े नामवर खतीब जिन्हां विच सैयद शब्बीर हुसैन अफजाबादी रहमतुल्लाह तआला अलैह उस्ताद खादिम हुसैन साहब रजवी रहमतुल्लाह तआला अलैह ठीक है दीगर बुजुर्गों ने दीन इन्होंने रिकॉर्ड किया है अल्लाह इन्हों की रिज़्क़ च बरकत फरमाए। ये मलक सदाम साहब की दावत से भी तशरीफ लियाए ने शाहदरा अबाबे जिलकार यो पाक महफिल वो पाक जिक्र है जिन्हें बारे मेरे मुस्तफा ने फरमाया अगर थोड़ा शौक होएगा तो मैं वाज नसीहत कर लाँगा वरना यह गप शप ला रहे हैं बंदे या इन्हों उठा के पीछे भेज दो या कुछ सियाने दो चार बंदे अगे आ जाओ वरना बेटा सीधे होकर बैठो महफिल में बैठे हो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुना रहा मेरे आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हुमुल जुलसा ला यश्का जलीसुहुम मेरे मुस्तफा फरमाया ये जी तुम पाक महफल सजा के बैठे हो ना ये पाक महफल बदबख्त दिया नहीं ने खुशबख्त दिया ये पाक महफल बदबख्त दिया नहीं ने खुशबख्त दिया ने पीर साहब दुआ करनगे बाकी सारी संगी आमीन फरमाया जे जिन्हें आए बैठे हाँ सदका नबी पाक दे जोड़ियां दा सारे ही खुशबख्त आए बैठे मलक सदाम साहब बड़ी मोहब्बत वाला दोस्त है बच्चा है वो कहते जी साडे पीर साहब इस मरतबा आ रहे हैं कारी साहब ये जुम्मा उत्थे मेरे को लाहौर पढ़ते हैं कारोबार भी उत्थे अल्लाह दे कारोबार च बरकत दे तो बड़ी मोहब्बत प्यार बड़ी गुफ्तगू करनी मेरे शेख साहब मेरे बुजुर्ग बड़े अच्छे ने जी मैं बुजुर्गों को जाना टाइम लैके आना तो 23 सितंबर का टाइम मिले मैं इन्नी मोहब्बत और खलूस नूं सलाम है रबी लवल तो पहला ही हफ्ता है तो मैं इन्हें कहा तू बड़ा समझदार निकले है रबी लवल का पहला हफ्ता तो रबी लवल तो बाद जिहड़ा हफ्ता होंदा ना वो मसरूफियत बड़ी होंदी बहुत सारे प्रोग्राम महफल मैं क्या भाई तू चंगा रह गया कि पहले ही कर लिया समझ आई कोई नहीं तुम सियाने तो बड़े हो अपने मतलब की गल हो तो समझ जल्दी जाते हो अल्लाह तुम बरकत दे बद बख्तों दिया नहीं ने खुश बख्तों दिया ने अगर इन्हों पाक माफलों कोई आ जाए ये गल जिन च रखो चार पाई तो बैठा है कुर्सी पर बैठा है थले बैठा है पौ तो बैठा है सारे खुश बख्त हो अल्लाह नबी पाक का सदका साड़िया नस्लों भी इस तरह खुश बख्त ही बना दे इस तरह खुश बख्त ही बना दे। अबाबे जीवाकार बंदे पुछते ने ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद कहाँ से आई है काम पे लिखी है साडे बंदे जेडे सुननी ने ना सुन बकमन वो फिर सिर साड़ देंगे थले तो एक दूसरे के मुँह साढ़े तो मौलवी साहब दसिया ही नहीं असं कभी टाइम ना मसीते जाइए तो दसीए मौलवी साहब दूजी अजान जुम्मे की होंगी तो भजते होंगे वजू करते तो जाके सीधा पदरा आते होंगे कि जाके दो रुकत पढ़ लीए तो मौलवी साहब मुँह विखा के आ जाइए आंदा जी ईद कहाँ से आई कैसे हुआ क्यों आप लोग ये तमाम इतना खर्चा करते हो मिलाद करवाते हो मैं भी तुम दसना क्यों करने हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल आराम तहम्मुल मिजाज के नाल मैं बात करांगा तुसी बेज़ौक हो के बोले आ जाए ईद कहाँ से आई ईद तो दो ने केड़ी ईद उल फितर ईद उल अज़हा मैं ठीक हो गया मैं क्या मेरे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुम्मे का दिन भी ईद है जिन्हें सिर मारिया उन्होंने भी मेहरबानी तो जेडे बोले अल्लाह तुहानू होर बरकत दे ऐसा सस्ता मौलवी तो लभना नहीं तुहानू जेड़ा कह रहा जेडे नहीं बोले उन्होंने भी मेहरबानी तो जेडे बोले अल्लाह उन्होंने बरकत दे
हाथ खड़े करो हाँ जल्दी नाल जो सौंग है सौ गए हो सारे क्योंकि 12 बजे तो बाद वैसे हालात टैट हो जाते हैं तो वैसे साढ़े मुल्क के हालात वैसे टैट हो को समझ आ रही कि नहीं हाँ तो जग जगान वास्ते दो चार तवज्जो करने वास्ते तुहानूं बातां कीतियां ने बस तुसीं तवज्जो कर ली नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया जुम्मे का दिन भी ईद है तीसरी ईद हो गई सिर मारते पे हो बोलो हाजी साहब जुम्मे की ईद भी जुम्मे का दिन भी ईद साल जुम्मे किन्ने आते हैं मेरी थोड़ी रियाजी कमजोर है वो साल भाई महीने च नहीं 12 महीनों जुम्मे किन्ने आते जिंदा कोई रियाजी पक्का है कोई लैक्चर सही लैंदा रहा वो ही बंदा जवाब जो मेरे वर्गा दौड़िया उन्होंने की पता हो किसी घाटे वादे घट छड़ के 48 तुसी कह रहे हो मैं तो नहीं कहा साल च किन्ने जी वो बोलो भाई मेरे तरह स्कूले भी गए कोई ना तवज्जो करो 48 कहन लगा जी मैं क्या मौलवी साहब किन्ने हो गए कहंदा को 48 आ जांदे ने साल दे आ तुहाडी गिनती दे मुताबिक ही कह रहे हैं मैं क्या 48 ईदां ते ए हो गया ना नहीं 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 तुसी मुल नहीं पाया तुसी गौर ही नहीं किया साल च कहंदा जी दो ईदां ने ईद उल फितर ईद छोटी ईद ते वड्डी जिहड़ी असीं पंजाबी मसाब पंजाबी च बोल के आने छोटी ईद और वड्डी ईद जुम्मे की दे ईद मैं क्या मेरे मुस्तफा फरमाया जुम्मे की भी ईद है मैं क्या कहंदा जी क्यों मैं क्या मेरे महबूब अलैहि सलाम ने फरमाया इस वास्ते कि इस दिन हजरत आदम अलैहि सलाम की तौबा कबूल हुई तो जो है बूटिया ध्यान करी सौवी ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गुलामों 48 ते 2 बोलो सारे साल दियां किन्नियां हो गईयां अगली गल सुनावा नबी पाक अलैहि सलातो सलाम ने फरमाया 9 ज़िलहज्जा तो लग के 13 ज़िलहज्जा तक हुजूर फरमाया ये भी अय्याम ईद दे ने ये भी अय्याम कहदे 9 ते 13 इक्की नहीं हो गया 10, 11, 12, 13 4 ये पाओ तो 50 तुसी आपे क्या सी 4 और पाओ किन्ने हो गए जी हुण गिनी जाए जी साल च किन्नियां ईदां ने 54 हो गया ज़ेहन नशीन हो रही बात आप बुजुर्ग बंदे दुआ करे आज बाकी सारे बोले आज अल्लाह तुम बरकत दे 54 हो गए मेरे महबूब अलैहि सलाम ने फरमाया जिस दिन मोमिन ईमान की हालत विच दुनिया तो चला गया वो भी दिन उनके वास्ते ईद का दिन है जिस दिन मोमिन ईमान सलामत रह के दुनिया तो रुखसत हो गया हुजूर फरमाया वो भी ईद का दिन है नबी अलैहि सलाम ने फरमाया जो हिसाब किताब विचों पास हो गया वह भी उनके वास्ते यार सुल्ला फिर 54, 55, 56 हो गई नबी पाक अलैहि सलाम ने फरमाया हिसाब किताब करके जन्नत चला गया फरमाया जो जन्नत च पहला कदम रखेगा एडा खुश होएगा जिवें ईद का दिन है वह भी मोमन वास्ते ईद का दिन है ये फरमाने मुस्तफा है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये भी दिन ईद है कितनियां हो गई 57 हो गई मैं क्या भाई नबी पाक ने फरमाया जब पुल सिरात तो गुजरेगा जेड़ा लंघ जाएगा वो भी मोमन आखेगा ईद हो गई भाई कितना हो गया 58 हो गया साल विच 58 ओ ने इत्थे कुरान दी आयत दलील दे दिया यार तां नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाया तो मैं पाई रखना है ध्यान मेरे वाल मलिक साहब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन्नु सलवा कौम वास्ते आया
मूसा अलैहि सलाम वास्ते आ गई माई, आग कहन लगी मूसा जी अज असी कोनी पकानी, अज असी कोनी पकानी, क्यों? उन्हें क्या तू आख्या ना रब एक है, आपने फरमाया है, उन्हें क्या उस रब को पक्की पकाई कर ले। मैनू वाल सारे ही आते हैं पर मैं ना कोई अखा थोड़ी जी खराब हुई हैं, तुम्हें पता आवाज ही चली पई, तो उनकी वजह तो मैं जहनी तौर पर थोड़ा ना डिस्टर्ब जहा हो पाया, मगर तुम थोड़ा जहा बोलो हिल चुल करो तो पता लगे वो पिछले साल तो मैं राती एक बजे आया तो इस बार आ छेती गया लाया फिर उन्हें पूरे टाइम से आया। उन्हें क्या मौली साहब कसम छड़नी नहीं। अच्छा वो माई आई, उन्हें आख्या जी रोटी अल्लाह को जी पका के कले सारा कुछ पकया पकाया मनो सलवा असी कौन नहीं पकानी। मूसा अलैहि सलाम बह जी जरा दो मिनट तेरे को लैके जावे सारे लंगर ले लै लंगर सरकार का लैने लै एक मिनट बया जी गल सुन लिया जे आ गल बह गया कोई थोड़ा ही जौक सारा नबी पाक अलैहि सलाम साईं जी दुआ करे जी अल्लाह तुहानूं बरकत। अच्छा मूसा अलैहि सलाम अर्ज की या अल्लाह ये आंदे ने मनो सलवा तो या अल्लाह पाक भेज दे ना ये नहीं हो सकता नबी दुआ मंगे तो रब मने ना या अल्लाह जेड़े बोले हाथ उठा के अल्लाह की मां के नाल उम्र के चला गया जेड़ा हो तो उन्हें हाथ उठा के बोले मुर्शिद नाल हम नबी ने तोड़ जाए या अल्लाह तेरा करम हो जाए तो जाग नहीं हसन हिंदे नाने का दीदार हो जाए तो सारे का बेड़ा हाँ कम हूँ इतनी को रखे जे थले नाम दे आ जाए या अल्लाह मूसा अलैहि सलाम अर्ज की थी या अल्लाह ए माजरा है मूसा अलैहि सलाम रब्बी बारगाह अर्ज की थी ना तो ये हो उतरी रहन दे भाई जान बड़ा प्यारा साउंड है मूसा अलैहि सलाम अर्ज की थी तो ये हो नहीं सकता नबी दुआ मंगे तो रद्द हो जाए या कबूल ना हो अल्लाह के नबी मूसा अलैहि सलाम दुआ मंगी तो दुआ मंग के हाथ थले की तो या अल्लाह गर्म कर दे हूँ लज्जा शर्मा तेरे हाथ ने तू ही रखनी है। हाजी साहब दुआ करे जी अल्लाह तुहानू बरकत दे सारे से अल्लाह पाक रहमत फरमाए हज़रात सुनिया के जुमला खलोते बैठे हर बंदा ईमान की ताकत नाल अगे खलो सकते हो तो खलो के बोलिया जे अगर बहन की हिम्मत है तो बह के उची वाल इन्ना बोलिया जे कि अपना नबी पाक का आशिक होना साबित कर जी दलील मैं दे रहा मूसा कलीमुल्लाह अलैहि सलाम दुआ की तू रब्बाना انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا عيدا جملہ سنا پھر بولے آجے موسیٰ علیہ السلام عرض کی تھی یا اللہ منو سلوہ سے جمال اللہ تعالیٰ نے رزق دے چھڑے آئے کھانے یاد ہے کون کھانا رکھیں اے موسیٰ ایمان کھان والا ہے اللہ فرمایا موسیٰ खुशियां मनाओ खुशियां मनाओ जिदे सदके रोटी मिली अल्लाह दिन पाया गया फरमाया एक ईद वाला दिन हो गया जिस दिन रोटियां आन तो ईद वाला दिन हो जिस दिन खान पीन वाला कम हो तो ईद वाला दिन हो मूसा अलैहि सलाम दी शान पिछले वास्ते शब्द नहीं फरमाया साडे वास्ते ईद का दिन इस वास्ते क्योंकि रब वाले मन सलवाया मैं क्या सजना जिस दिन रोटी आवे वो तो ईद वाला हो सकता है जिदे सदके कायनात नूं लंगर मिलिया है ओ आवे तो ईद वाला क्या नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता रब्बना अंजिल अलैना मा या अल्लाह ईद का दिन कादे वास्ते फरमाया इस वास्ते माशाल्लाह अमीन भी है इस वास्ते कि इस कौम वास्ते ईद का दिन हो गया या अल्लाह एडा सोहना रोटी आवे ते ईद ते कायनात च रोटी पता कि सदके आई नहीं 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 तवज्जो नहीं तुसा कीती कायनात च रोटी कायनात दी नेमत रोटी की है नेमत की है
रोटी की है, शुक्रिया अदा करने हैं, भूख चंगी लगी हो खा लई है ना। मलक अनवर साहब आज हुसैन साहब रोटी खा ली है ना, तो शुक्र करता या अल्लाह तेरा शुक्र है, पेट भर के खाता है, तेरी नेमत का शुक्र है, तेरी नेमत का करम है। ऐ ते नेमत पानी पीना, रोटी खाना, चंगे कपड़े पा लेने, गड्डी, या अल्लाह तेरिया नेमत ने ते कायनात सब तो वड्डी नेमत शाह अब्दुल दिल भी रहमतुल्लाह फरमाया सब तो वड्डी नेमत हसनैन दा नाना है। कायनात विच सब तो वड्डी नेमत नबी पाक अलैहि सलाम है। जदों रोटी आवे ते ईद है, वो भी नेमत है। मेरी बात नूं समझे आ जे सियाने बंदे बैठे, रोटी की है वो नेमत आवे ते खुशी है, ते जिदे सदके रोटी आई, जिदे सदके रोटी आई, क्या वो नेमत नहीं है? पूरी कायनात विच अल्लाह दियां सारियां नेमतां विचों सब तो वड्डी नेमत जाते मुस्तफा है। कायनात सब तो वड्डी नेमत जाते मुस्तफा है। इस वास ईद मिलादुन नबी दा नाम दिता है कि मूसा अलैहि सलाम दी कौम दी दुआ कबूल हुई ते उन्हां कहा ईद अली अव्वलिना व आखरिना वाया तुम इनका वरजुकना। मूसा अलैहि सलाम दुआ की थी ते ईद दा दिन हो गया, और पता है दिन ते हो गया ते आख्या ईद दा दिन है, ते दिन केड़ा सी? अतवार दा दिन केड़ा सी? अतवार दा। मूसा अलैहि सलाम ते ना कोई खुतबा पढ़वा ते ना कोई और काम कीता, इत्थे सानू कहते खुतबा पढ़ो, ते मैं कहा मूसा अलैहि सलाम नूं पुछना सी उन्हें खुतबा क्यों नहीं पढ़ाया ते ईद दा दिन। अहले इलम इस बात को समझते हैं हजरात, साल में इतनिया ईदा इतने दिन, जो साल का रबीउल नूर शरीफ का महीना आना है, गलियां मोहल्ले बाजार सज गए, रौनक आ गई, तो उदो ही मामला तो होने ने जी, क्या लाइटा क्यों लाइया, गलियां क्यों सजाइया, बाजार क्यों सजाए ने। मैं क्या इमाम उलंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाऊं? इमाम उलंबिया ना प्यार करने वाले शाहजान मुस्तफा पठान चक दे विच बह के रात दे इस पैर बह के नबी पाक दी बारगाह अंदर इस्तगासा पेश करके अर्ज कर रहे हैं, या रसूल अल्लाह से होने हैं असी तुहाडे, माइक दी थोड़ी आवाज ले आ जाए, असी या रसूल अल्लाह तुहाडे नाल प्यार करने हैं, सोहणे तुहाडी मुहब्बत विच चिराग जला के गली मोहल्ले बाजार सजा के बुजुर्ग बच्चे नौजवान तुहाडी तारीफ तुहाडे हुस्न दा बयान करके ऐलान कर रहे हैं, हुस्न को मिसाल वे बगे हाथ खड़े करो जिन्हें पढ़ना है, डंडी ना मारे आज स्टेज पे पीर साहब दुआ करेंगे, बाकी हर बंदा हाथ उठा के लहरा के मलक निसार साहब उन्होंने मैंने दसिया जनाब के इंग्लैंड तो फरमाइश आई कि ये शेर पढ़ो, ये आगाज विच मैं पढ़ रहे हैं, उठा दो दोनों हाथ सारे लहरा के कह दो उन्होंने पैगाम दो असी जी कह रहे हैं रात जाग का ऐलान हुस्न के मिसाल सलमान सलमान का जिक्र खैर कर रहे हैं, सोने सब
अपने माल नाल होना प्यार नहीं है, सानू अपनी जान नाल होना प्यार नहीं है, सानू अपनी बीवी बच्चियां नाल होना प्यार नहीं है। सोहणिया जिन्ना प्यार तेन होना नहीं है, सोहणिया जी नू हद तेन होना नहीं करे सारिया चीजों वध के हल्का के अपनी जान नाल वध के हसनैन जनाने नाल सानू प्यार। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर दे साहबा जिक्र कीता ए महफिल सजाई है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शाना नबूवत उस हुजरे विच बैठे हुए ने जिहड़ा हुजरा मोमना दी मां आयशा सिद्दीका दा है। हजरत आयशा सिद्दीका दा हुजरा नबी पाक अलैहि सलातो सलाम ने ना उस हुजरे च बैठे हैं जाने जाना सल्लल्लाहु मस्जिद नबी शरीफ दे विच ना चंद साहबा बह के नबी पाक दा जिक्र कर रहे हैं, जिक्र कर रहे ने, कलाम कर रहे ने। हुजूर अपने हुजरे विचों निकले आराम आराम जिवें बंदा आंदा नहीं किसे नूं पता ना चले, किसे नूं पता ना चले। मैं दलील दे रहे हैं, सही बुखारी दी है और भी हदीस है। मेरे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आहिस्ता आहिस्ता कदम हटा के ना चला के हुजूर आए, किधर गए? दरख्त साए ते खड़े हो गए। थोड़ी देर बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अचानक अके हुए ते वेख के साहबा कराम खड़े हो गए। फिदा कौम वाबिया सैयदी या रसूल अल्लाह, सोने साडा माँ प्यो कुरबान। सरकार ने पहला सवाल किया की पे कर दे हो, वजह है थोड़ी हुजूर पहला सवाल किया की पे कर दे हो। अर्ज की या रसूल अल्लाह असी अल्लाह की बारगाह अर्ज कर रहे सर सारे बह के या अल्लाह तेरा शुक्र आमीना दा लाल दे चढ़े आए। वजह है थोड़ी या अल्लाह तेरा शुक्र है आमीना दा लाल दे चढ़े आए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाल फरमाया, आपने फरमाया कसम है तानू की पे कर दे सो, कसम है तानू की पे कर दे सो। मैं कसम उठा के कहने रब का शुक्र अदा पे कर दे सो। मैं ये गल आराम ना सुन लै ना भी सुना सकना हाँ, मगर मैं तुम्हें गल समझा वास्ते नौजवान तबके नबी पाक के सहाबा बह के की पे कर दे सर। बच्चे बोलो सारे अल्लाह का शुक्र अदा पे कर दे। तुसी मैं इत्थे बैठे हैं की पे करना है या अल्लाह तेरा शुक्र है, यही बात है ना, या अल्लाह तेरा शुक्र है तू अपना महबूब सानू दे छड़े है, यही अर्ज कर रहे हैं। ये कोई नवा रस्मो रवाज नहीं है, नबी पाक दे सहाबा ये कीता है, हैं हुजूर दे सहाबा ये अमल कीता है। उदो लाइटा नहीं समझनी, उदो इतनी साइंस ने तरक्की नहीं सी कीती, ये तरक्की करके तरक गया ना, साइंस ने तरक्की नहीं सी कीती। मैं क्या इमाम उल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सहाबा बह के रब दी बारगाह नजराना अकीदत पेश करके अर्ज कर रहे सन या अल्लाह तेरा शुक्र है तू अपना महबूब सानू दे छड़िया है। मैं क्या पठान चक मलक सदान की दावत आने वाले ये पिंड वाले भी नबी पाक दे सलाम दी बारगाह अंदर अर्ज कर रहे हैं और रब का शुक्र अदा कर रहे हैं, कह रहे हैं या रसूल अल्लाह सोहणिया असीं तुहाडी बारगाह अंदर रब की बारगाह शुकराना पेश करके रब की बारगाह अर्ज कर रहे हैं। फजल अल्लाह जिहड़ा पढ़े उन्हें बरकत अता फरमा दे। और क्या चाहिए मिल के बोलो फजल रे बुल होला और क्या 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 ये फजल रे बुल होला
शहर का दीदार ता फरमा मिल गए मुस्तफा और क्या ये मिल गए मुस्तफा और क्या नबी पाक अले सलातो सलाम दे गुलामो अगली दलील दे रहे हैं नबी पाक अले सलाम दे गुलामो हजूर नबी पाक अले सलाम अपने घरों निकले निकल के बाजार में जा रहे हैं बाजार में जाने जाने सरकार चंद कदम उठा के गए पीछे नबी पाक अले सलाम पिछे चलना पिया है आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पिछे नहीं वेख्या कहंदा नबी नूं दीवार दे पिछे ना ही लवणा है मैं क्या नबी पाक अलैहि सलाम दे गुलाम आका करीम अलैहि सलाम ने रुक गए सरकार कदम चला रहे रुक गए रुक के सरकार ने पिछे इशारा किया या अल्लाह जेड़ा बोले उंदी मां नूं सलामत रख जेड़ा होर बोले उंदे बाप नूं भी सलामत रख सुनिया जे जुमला मेरे महबूब अलैहि सलाम दी जुबान विचों निकलिया सरकारे कायनात ने पिछे नहीं वेख्या पिछे नहीं वेख्या सरकार चल दे अगे पए ने सरकार इस तरह अपनी उंगल दा इशारा करके फरमाया कौन आ रहा है लगदा जिवें अबू दरदा आ रहा है जिमें अबू दरदा आ रहा है आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अबू दरदा आ रहा है जी हज़रत अबू दरदा आवाज सुनी जल्दी नाल आवाज सुन के हज़रत अबू दरदा कहन लगे सोनिया मैं ही आ रहा वा सोनिया मैं ही आ रहा वा अबू दरदा नबी पाक के पिछे चलते चलते जा रहे हैं आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलदिया चलदिया इस गली का मोड़ मुड़िया दूसरी गली का मोड़ मुड़िया चलते चलते जा रहे हैं मैं किधे घर जा रहे ने जरा उम्मीद लग बैठा होया है खुली रखिए मैं नैना वाली बारी उड़ीक मैना मदनी मलक सदाम ने महफल सजाया बोलियां सजा रिश्तेदारों बुलाया घरे वास्ते खुली रखिए मैं नैना वाली बारी उदीक मैना मदनी दी कदों आएगी सोने दी सवारी कदों आएगी सोने दी सवारी उदीक मैना मदनी दी आगा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म इमाम अंबिया दे गुलामों तो जो फरमाया जे चलते जा रहे ने गली का यह मोड़ मुड़िया दूसरा मोड़ मुड़िया तीसरा मोड़ मुड़िया है एक घर आया जिसे घर के दूर दूर सलाम पढ़न की आवाज आ रही है या रसूल अल्लाह के नारियां की सदा आ रही है नबी पाक अलैहि सलातो सलाम के दूर दूर सलाम पढ़न की आवाज आ रही है बल्कि मैं इंज कह देवा बैठा खलोता हर बंदा मुहब्बत और प्यार ना उची आवाज ना बोले मैं कह इंज कह के हर घर सदा आ रही सी लब्बैक या रसूल अल्लाह ईमान वाला अपना हाथ उठा के टिल ला के पांच पांच बोलो लब्बैक लब्बैक कदी लाहौर होवो ना तुहानूं पता चले इन्ने बंदियां दी आवाज़ किन्नी आउंदी पिंड वाले ते लस्सियां दुद्ध पीण वाले बंदे तुहाडी आवाज़ क्यों नहीं आ रही टिल ला के आखरी बंदे तक उच्ची आवाज़ ना बोलो लब्बैक
ताजदार खत्मे नबूवत चलते चलते जा रहे हैं। दरूदो मेरा ईमान और विजदान कहता दरूद दियां वादा आदियां होणगियां जिथे नबी दे आशिक बैठे हो उथे दरूद ही पढ़िया जाता है। उथे नबी पाक की बारगाह अंदर इस्तगासा पेश किया जाता है। उथे नबी पाक की बारगाह अंदर अकीदे तो मुहब्बत के नजराने पेश किए जाते हैं। नबी पाक अलैहि सलाम उस घर के बाहर जाके खड़े हो गए। हजरत अबू दरदा फरमाते हैं मैं नबी पाक के नाल हाँ। फरमाया चलते चलते जिस भी उस दरवाजे से रुके नबी पाक अलैहि सलाम रुके ने फरमाया असी रुके हाँ अचानक बूआ खुलिया है। असी रुके हाँ अचानक बूआ खुलिया है। फरमाया दरवाजा खुले आए किताबों आए नबी पाक दे साहबी दा घर है। हजरत आमिन अंसारी दा दरवाजा है। उनका वेड़ा है विच रिश्तेदार भी बैठे हुए ने वो भैन भरा भी बैठे हुए ने पहली संगी महलेदार भी बैठे हुए ने। नबी पाक ने सलातो सलाम घर के अंदर गए आका करीम अलैहि सलाम ने पहला अगर दया मेरे सारी मेरी मुहब्बत कहती है नबी पाक की बारगाह जर्ज की यार सुन अल्लाह सुने बड़ी देर का इंतजाम पे करदा सा बड़ी देर दरजुआ करना पिया सा कदी हाले हूं तहु मैं क्या बोलो यार सुन अल्लाह बोलो हाथ उठा के कदी आ رسول اللہ کبھی آؤ غریبات محلے یا یا کبھی آؤ رسول اللہ میری محبت کہندی حضرت میرے ساری رضی اللہ تعالی عنہ نے آقا کریم علیہ السلام دی بارگاہ اندر استغاثہ پیش کیتا۔ حضور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھیا سامنے کچی دی جی لکڑ دی بنی ہوئی حضور علیہ السلام دی بارگاہ اندر عامر عرض کرن لگے سونیا ایتھے آ جاؤ ایتھے آ کے بو اے تہاڈی جگہ اے تہاڈا مقام اے۔ میرے آقا کریم علیہ السلام نے حضرت عامر نو سوال کیتا فرمایا عامر کی پیا کرنا سا عرض کیتی یا رسول اللہ تہاڈا میلاد پیا منانا سا رسول اللہ تہاڈا میلاد منا رہا سا سونے تہاڈا ذکر کر رہا سا اپنے رشتے داراں نوں بلا کے محلے داراں نوں بلا کے سونے تہاڈا ذکر کر رہا سا تہاڈا نام لے رہا سا سونے تہاڈے تے درود و سلام پڑھ گئے درود و سلام پڑھیا جا رہا سی یا رسول اللہ سونے میں تے بڑی دیر دی اڈیک کردا بیٹھا سا یا رسول اللہ میں تے بڑی دیر دی اڈیکاں لا کے بیٹھا سا کدوں میرا ماہی آئے گا کدوں میرا محبوب آئے گا تے میری مرضی مارو سنے گا ہو سکنا جس ماہی نو یاد کر دیا میں بیٹھا ہوں وہ ماہی آوے میرا بیڑا پار ہو جائے یا رسول اللہ تہاڈی مہربانی تسی تشریف لائے ہو سونے تہاڈی بڑی مہربانی تسی تشریف لائے ہو سونے میں تے اپنی محبت نو انج جمع کے بیٹھا ہوا سا سونے جنے کسے پتھر نو محبت نہیں سونے میں تے انسان ہاں سونے میں تے تہاڈے نال انج پیار کرنا وا جنے پیار کرن دا حق ہے میں کیا ان دا نقشہ سلطان اوران فین حضرت سلطان باہو شور کور دے ٹپیاں دے رہن والا بابا حضرت سکی سلطان محمد باہو رحمت اللہ تعالی علیہ اوان تے بولو نا سبحان اللہ اللہ کے ذرا سبحان اللہ میں کہ شور کو دیتی پیا رہن والا بابا حضرت سکی سلطان باہو نے او حضرت یا میرے سارے دی محبت دا نقشہ پیش کیتا آ فرماندے نے اے تن میرا چشمہ ہو
आमीन। हजरत सुल्तान साहब ने हजरत आमिर अंसार की मोहब्बत का नक्शा खिंचया। मेरी मोहब्बत कहती है सुल्तान साहब ने लिखिया, ए तन मेरा चश्मा हो वे ते मैं मुर्शिद वे आमिर की तो करना सा यार सुल्ला थोड़ा मिलाद मना रहा। नबी पाक खुद गए, खुद जाके पूछे सरकार ने ये नहीं आख्या ये बिद्दत है। एक तू क्यों करना पे अल्लाह कुल हु अल्लाह हु अल्लाह सुभान बस अल्लाह। मेरा नाम क्यों ले रहे हैं, मेरा दुरूद क्यों पढ़ रहे हैं, मेरा तज़किरा क्यों कर रहे हैं। हजूर रोकिया नहीं, मैं कुर्बान हसनैन दे नाने तो हजूर उत्थे बह गए। फरमाया हाय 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 सदाम साहब एक दे उत्तो एक फरमाइश ए भी कर दियो ए भी कर दियो। ते मैं कहा जो बंदियां दी हालत है उन्होंने मैं कहा जल्दी ना हाथ खड़े करो जेडे सौ गए हो। ओ बंदे बिल्कुल थके पए ने। जो टाइम होया पया ना बूटा नहीं उठता पा पता नहीं की गल है। हजरात नबी पाक अले सलाम दे गुलामो। अच्छा जुमला सुनिया जे ती मां दी ताकत नाल बोलिया जे तवज्जो मेरे वल। नबी पाक अले सलाम ने सामने खड़ा किया, हुजूर फरमाया की पे करना सा। वाह सुनैन दे नाने तेरे तो मेरा मां प्यो कुर्बान सुनया जे और बोलिया जे। नबी पाक अलैहि सलातो वसलाम ने फरमाया की पे करना सा। या रसूल तुहाडा तज़किरा मिलाद शान बयान कीती जा रही सी, या शुक्र अदा की, या रसूल शुक्र अदा किया जा रहा सी, या रसूल अल्लाह तुहाडा नाम लिया जा रहा सी, या रसूल अल्लाह तुहाडे ते दुरूद पढ़िया जा रहा सी, या रसूल अल्लाह मैं मेरे सारी खड़े हुए
मेरी मोहब्बत कहनी हजरत अंसारी कहने यार रसूल अल्लाह मैं तो बड़ी चेर का ही कहना पिया सा बड़ी देर का यह कहना पिया सा नूर वाला नबी मिलया है साबा कहने नूर वाला नबी मिलया अल्लाह फरमांदा कत्याकु मिन अल्लाह नूर अल्लाह फरमांदा नूर आमीना पाक फरमाउंदियां ने नूर कुरान कहंदा नूर सुन्नी कहंदे ने नूर मैं क्या मैं ते गली गली होका दे के पैगाम दे रहे हैं बड़ा मशहूर जमाना है ते ज़ौक नाल कह लो नूर वाला आया है अच्छा मेरी गल सुन जिन्हें पढ़िया सी ना वो तो पता नहीं लभदा कौन नहीं हूँ जिन्हें पढ़िया सी वो तो नहीं लभदा पर तराना चंगा दे गया हर बंदे अपने अपने जो मिलना है मेरी सरकार का सदका मिलना है इस जिन्हें रखे तो अपनी मोहब्बत का इजहार करो एक बारी दोवें हाथ खड़े करके लहरा के गज के कह दियो जरा मैं क्या गली गली पैगाम है मलक सदा महफिल सजाई है नूर वाला आया है सारे ऐ सुन्नी मां दा पुत्र बोले अस्सलात मैं क्या सही था या मीना पार फरमाउंदियां ने टाइम को नहीं बस मैं गल खत्म कर रहा फिर जिंदगी दे मेले ने तकरीर करा के हजरात तुसी थके के बैठे हो अल्लाह तानू बरकत फरमाए काफी टाइम हो गया है बस मैं आ रहा मैं क्या अल्लाह फरमाया कद जा अकुम मिन अल्लाह नूरुं व किताबुं मुबीन अल्लाह फरमाया नूर आया कुरान कहता नूर आया सैयदा आमीना तो कुर्बान जावा हजरत आमीना दे शोहर हजरत अब्दुल्ला दा विसाल हो गया आमीना सुबह भी रोंदियां ने शाम भी रोंदियां ने फरमाउंदियां ने मेरा शोहर चला गया है फरमाया मैं बड़ी परेशान हां ना मां रह गई ना बाप रह गया है कोई नहीं मेरे कोल मैं किनू अपने दुखड़े सुनावांगी हजरत आमीना बड़िया गमगीन हो के वक्त गुजार रही ने आ फरमाउंदियां ने एक दिन मैं रोंदी रोंदी सो गई रात पई मैनू ज़ियारत हुई एक बड़े सोहने चेहरे वाले बड़िया सोहनिया जुल्फा वाले बड़े सोहनी दाड़ी शरीफ रखी हुई है बड़ा सोहना चेहरा है आमीना परवाया आमीना पूछया कौन है फरमाया आमीना रोना रोंदगी बजाए आमीना रोना नी रोना क्यों ही नहीं नहीं आमीना रोना नहीं है आमीना पाक फरमाउंदियां ने मेरा ते शोहर भी चला गया है हजरात मिलाद पढ़न लगा मैं तवज्जो करे आ जाए फरमाया मेरा ते शोहर भी चला गया है मेरी ते मां भी चली गई है मेरा ते बाप भी चला गया है कौन जेड़ा मेरे दुखड़े सुनेगा कौन जेड़ा मेरिया गल्लां सुनेगा वाह आमीना तेरे मुकद्दरां तों मैं कुर्बान जावा सैयदा आमीना फरमाउंदियां ने आण वाला आया उन्हें क्या नहीं आमीना रोना जेड़ा आण वाला है ओ ते रोंदियां नूं चुप कराण वाला इंज नहीं पढ़ना अगर तुसी बोलना है तो मैं तकरीर छोड़ देनी अगर तुसी उच्ची आवाज ना बोलना नबी पाक दा मिलाद अहमद है मिलाद ते बोलना उच्ची आवाज ना बुढ़ी औरतों की आवाज नूं पाबंदी है मर्दों की आवाज नूं कोई पाबंदी नहीं औरत की आवाज चार दीवारी विच चादर अंदर रहनी चाहिए बंदियां नूं कोई आ ख्याल करो जिहड़ा हौली बोलेगो ध्यान उधर ही ना चला जाए ख्याल करे अजे बोले अजे सैयदा आमीना फरमाउंदियां ने मैं परेशान होके सो गई रोंदी रोंदी फरमाया आण वाला आया बड़े सोहना चेहरा बड़िया सोहनिया जुल्फां बड़ा सोहना चेहरा है बड़िया सोहनिया जुल्फां ने फरमाया आमीना पाक फरमाउंदियां ने इस तो पहलो एडा सोहना मैं कदी वेख्या नहीं एडा सोहना आण वाला कौन है आमीना पाक फरमाउंदियां ने मैं पूछिया जी तुसी कौन फरमाया आमीना रोना जेड़ा आण वाला है ओ ते रोंदियां नूं चुप कराण वाला है आमीना रोना गमगां गमगीन ना हो परेशान ना हो सैयद आमीना फरमाउंदियां ने तुसी कौन फरमाया मेरा नाम आदम अलैह सलाम है मैं अल्लाह दा नबी हां हजरत आदम अलैह सलाम फरमाया नहीं आमीना गम ना कर जेड़ा आण वाला है ओ ते रोंदियां नूं चुप कराण वाला है जिद
जो चल के बाहर जाएगा पता चल जाएगा ए गोगियां थुकला करा जानदा जड़ा आने वाला आंदियां गल्ला हो रही ने गोगियां थी गल्ला करा जानदा तेरे मुकदरा तो कुरबान आमीना तेरे नसीबा तो कुरबान सैयदा आमीना मुस्तफा दी मां दा सदका अल्लाह कोई बीमार है उन्हें शिफा दा कर दे अल्लाह कोई बेगुनाह दे उन्हें औलाद अता फरमा दे जिदे कोल पुत्र को नहीं अल्लाह पुत्र अता फरमा दे जिदे हैं अगर किसे गलत रस्ते ने अल्लाह नेकी दा रस्ता अता फरमा दे अल्लाह नबी पेश कर रहे हैं उठिया फरमाया मैं सहेलियां दे पानी भर फरमाया बंदे जो दुआ लेंदे ने ना वो कहंदे ने यार ये ते कख दा सी ये ते एक आम दी रात फैक्ट्री ते नौकरी काम करन वाला गड्डी चलाने वाला पता नहीं इंदे को पांच मकान किवें आ गए भाई साहब गड्डी किवें मिल गई उन्हें भाई ये ते किसे दी दुआ लगदी ए भाई दुआ है रात जांदे किसे दे मिल जाए अगे उलमा ने वो गल चेड़ी सूफिया दियां गल्लां फकीरां दियां गल्लां शाह साहब बैठे सरपीर साहब तो फकीरां दियां गल्लां तार छड़ी सी हजरात साढ़े पीर इंज दे आ बैठे इत्थे हुंदे ने वखा मदीना देंदे ने ये तो बहुत सारी बातां आना वजन ते आ इको बारी बुला के सारियां फरमाइशां पूरियां करे दोबारा सदना ना पवे हजरत आमीना पाक फरमाउंदियां ने मैं सुबह उठी चलदी बाहर जा रही फरमाया जिहड़ा पत्थर मेरे पैर थले आंदा है फरमाया मूंह हो जांदा है फरमाया नाल दियां कहंदियां ने नी पत्थर वजदा है तकलीफ होंदी है आमीना फरमाउंदियां ने मैं चलदी जा रही हां बल्कि मैं ते अपनियां सहेलियां नूं बुलाया मैं क्या सहेलियो ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਨਹੀਂ ਅੜੀਓ ਮੈਂ ਜਿਸ ਪੱਥਰ ਦੇ ਪੈਰ ਰੱਖਣੀ ਆ ਉਹ ਪੱਥਰ ਨਰਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਏ ਉਹ ਨਰਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਏ ਹਜ਼ਰਤ ਆਮੀਨਾ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਗੋਵੇ ਤੇ ਗਈ ਇੱਕ ਸਹੇਲੀ ਨੇ ਆ ਕੇ ਆਪਣਾ ਡੋਲ ਛੱਡਿਆ ਏ ਪਾਣੀ ਬਾਹਰ ਖਿੱਚਿਆ ਏ ਪਾਣੀ ਬਾਹਰ ਆਇਆ ਏ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਤੋਂ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ ਆਮੀਨਾ ਪਾਕ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਸਾਡੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਜਾਣ ਸੈਯਦ
सैयदा अमीना पाक फरमाउंदियां ने मैं
शेर चुम के चला गया। फरमाया जिस वेले वापस मुड़ रहा है, हजरत आमीना फरमा ने शेर वापस मुड़ रहा है, हवावां फजावां विच आवाज आ रही है, खुशबू बड़ी फजा है, सोना मुस्कुरा रही है, परेशान नहीं होना। मैं क्या पठान चक वाले भी रात ढाई बज गए ने, इजहार करके कह रहे ने खुशबू बड़ी फजा है, मुबारक होवे नियामिना मुबारक होवे आने वाला है जिदे सदके असी भी नबी बने आने वाला है जिदे सदके असी भी नबी बने जिदे सदके असी भी जनाब पैगाम देते गए हैं असी भी दुनिया वाले नु पैगाम देते गए हैं असी भी अपने अपने फैले ते पैगाम देते रहे हैं वाइदा खज़ल्लाहु मीसाक़न नबीयीना लमा फरमाया और रसूल आन वाला है असी ते पहलों ही बशारतां दे के गए हैं असी ते साडे को आलमे रवायत अल्लाह साडे को अहद लिया है वादा लिया है फरमाया सारे नबियां ने वादा कीता है सारे नबियां ने मनिया है इस वास्ते सैयदा आमिना मुबारक होवे जेड़ा इमाम अल-अंबिया है जेड़ा सारी कायनात का मालिक बन के आरो सैयदा आमिना फरमाउंदियां ने जिस वेले मेरा लाल आया सुभान अल्लाह बड़ी आराम नाल मैं बात अर्ज करके एक फरमाइश हैगी पूरी करके जा छोड़ रहे हैं कुर्बान सैयदा आमिना तो आप फरमाने जो तो वेला आया ना नूर पीर ना वेला नूर पीर ना वेला आमीना फरमाया ने मेरा लाल आया ना अब्बा मरियम आसी आ गई मैं परेशान कोल कोई पत्ते बच्चे की पैदाइश वेले कोल होंदियां ने फरमाया तू परेशान नहीं होना ये हबीबुल्ला आ रहा है ऊंची आवाज से बोलिए हबीबुल्ला आ रहा है अल्लाह का हबीब आ रहा है हजरत आमीना फरमाउंदी ना टाइम गुजरिया वक्त गुजरिया खरज मिन्नी नूर आमीना की होया फरमाया नूर आया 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 आमीना की होया फरमाया नूर आया हज़रत आमीना फरमाउंदियां ने की दसा नूर अज़ली चमकिया गायब हनेरा हो गया नूर अज़ली चमकिया गायब हनेरा वाला
कमली वाला जो पढ़ रहे हैं इन्होंने माँ प्यो सलामत रख कमली उची कमली जोर लगा के पढ़ो जोर लगा के हुजूर आ रहे हैं कमली कमली वाला कमली कमली वाला आ गया कमली वाला ओए कमली वाला कमली वाला कमली वाला कमली कमली वाला वाला कमली वाला आ गया था था सवेरा गया सवेरा शेर चलता रहेगा मिलके इजहार कर दे रहे हैं आज कमली वाला था था सवेरा हजरत आमीना पाक फरमाउंदियां ने खराज मिन्नी नो सिर्फ आशिक रसूल हाथ उठा के कहे सुभान अल्लाह नहीं नहीं सिर्फ आशिक रसूल ऊंची आवाज में कहे सुभान अल्लाह मैं मिलाद पेश कर रहे हैं दो चार मिनट है ने खारा जा मिन्नी आमीना फरमाउंदियां ने की होया आमीना पा की होया फरमाया की दसानी अड़ी हो नी पुछण वाली की पुछनी आज मैं ते ए दसनी आ नूर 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 पीर दे वेले आने वाला कौन है नूर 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 वाला आया है आमीना पाक फरमाउंदियां ने मैं अपने लाल नूं लिया फरमाया सरकार दा ज़हूर होया मेरी सरकार दी आमद हो गई कौन आया है हसनैन दा नाना आया है ज़हरा दा बाबा आया कौन आया है ज़हरा दा बाबा आ गया है हसनैन दा नाना आ गया है नबी पाक अलैहि सलाम आ गए हजरत अम्मा हजरत सैयदा आमीना फरमाउंदियां ने फरमाया सरकार आ गए हर पासे बहारां आ गईयां हर पासे रौनकां आ गईयां आमीना होया की है फरमाया ठंडी ठंडी हवा पई चलदी है आए आए अल्लाह वास्ते हाथ थले ना करे हाथ उठा के बोल जरा सुभान अल्लाह आमीना पाक फरमाउंदियां आमीना पाक फरमाउंदियां ने की दसा फरमाया मिठी मिठी हवा चलन लग पई है आमीना पाक फरमाउंदियां ने ठंडी ठंडी मिठी मिठी हवा चल रही है ऐसी हवा जी मलक अंदर कह रहा सी गड्डी च बैठे हां बड़ी ठंडी हवा आ रही है मौसम बड़ा प्यारा बनया होया है मैं कह ते हवा कुछ भी नहीं एते सोने दे दर दी खैरात है खुशबुआ दे हुए आ रहे ने आमीना पाक फरमाउंदियां ने ठंडी ठंडी खुशबू आ रही है मिठी मिठी हवा आ रही है फरमाया मैं बाहर से नजर चाई फरमाया हर पासे देखिया परिंदे मेरे घर का तवाफ पे करदे ने परिंदे मेरे घर का तवाफ करदे ने आमीना मुबारक होवे हसनैन दा नाना आ गया आमीना मुबारक होवे नबियां दा सुल्तान आ गया है नी आमीना मुबारक होवे रब दा हबीब आ गया है नी आमीना सुनिया जे जुमला नी आमीना तू ते खुदा दी खुदाई लुट ली है हाय हाय आमीना तू ते खुदा दी खुदाई लुट ली है कमली वाला
अच्छा मैं दो चार मरतबा तां पढ़ाया सी कि पढ़ लो पक्के हो जाओ नहीं भुल गए भाई टोपे वाला तू ठाक उठी वादना कमली वाला फरमाया ठंडिया ठंडिया हवावां मकान दा तवाफ भी कर दिया ने परिंदे भी आ गए नी आमिना की फरमाया आवाजा आ रही सन फलक के नजारो जमी की बहारो सब खुशियां मनाओ जेदा सच्चे खबे ध्यान नहीं ना हो कह लवे आओ उथे ख्याल नहीं करदा मिलके इजहार करो हुजूर परेशान ना हो हलीमा सादिया गम ना कर तेनू मिलेगा जड़ा खुदा दा यार होएगा तेनू मिलेगा जड़ा खुदा दा यार आमिना हजरत हलीमा सादिया फरमाउंदियां ने अपने शोहर हारिस नूं कहा सवारी भी माड़ी असी यार भी माड़े सदाम पिंड का चौधरी नहीं नहीं चौधरी तो नहीं ना है सिर मार रहे हो एक आम मजदूर आदमी है ना ये जिदे नसीबा च होवे सनैन दे नाने दा जिक्र ओही करा सकदा गल मैं जुमला में कह दिता है अगो समझण वाले समझ जाओ अरबां रुपयां दा नहीं होंदा सौ किला मालक बिल पैली दा होवे ते बंदा नहीं जी होंदा कखां दी कुल्ली दा रहण वाला होवे ते 500 रुपया होवे ते सरकार दा जिक्र हो जांदा है ਉਹਨੂੰ ਕੋਠੀਆਂ ਬੰਗਲਿਆਂ 'ਤੇ ਮਾਣ ਹੋਏਗਾ ਸਾਨੂੰ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਮਾਣ ਹੈ ਮੈਂ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਸਦਾਮ ਨੂੰ ਇਹੀ ਚਾਹ ਹੈ ਮੈਂ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਮਹਿਫਲ ਕਰਾਉਣੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਇਵੇਂ ਹੀ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਮਹਿਫਲ ਕਿਉਂ ਵੀ ਬੋਲਦਾ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਇਸ ਮਹਿਫਲ ਦੇ ਸਦਕੇ ਨਾਲ ਲੱਗ ਕਈ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਵਬਾਲਿਆਂ ਦੂਰ ਕੱਖ ਸੀ ਅੱਜ ਮਾਲਕਾਂ ਨੇ ਇਹਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕੀਤੀ ਇਹਦੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦੀ ਦੁਆ ਹੈ ਨਾ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਦਾ ਸਦਕਾ ਹੈ ਨਾ ਆਪਣੀ ਕਵੇ ਮੇਰੀ ਬਹਾਦਰੀ ਬੰਦੇ ਦੋ ਦੋ ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਮਹੀਨਾ ਕਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਐਂਡ ਦੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਏ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹੋ ਨਾ ਯਾਰ 10,000 ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਗਰੀਬ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਮਗਰ ਬੰਦਾ ਇਖਲਾਸ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਕਮਾਈ ਨੂੰ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਵੀ ਲਾਏ ਜਿੱਥੇ ਖੁਦਾ ਔਰ ਖੁਦਾ ਦੇ ਮਹਬੂਬ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਮਾਲ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਰਿਆਲ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਡਾਲਰ ਪਾਉਂਡ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਸੁਨੈਣ ਦੇ ਨਾਨੇ ਦਾ ਪਿਆਰ ਇਹ ਕੋਠੀਆਂ ਬੰਗਲੇ ਇਹ ਗੱਡੀਆਂ ਇਹ ਭਾਈ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਫਲਾਣ ਸਾਹਿਬ ਮਰੋ ਤਾਂ ਸਹੀ ਵੱਡੇ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਗੱਡੀ ਅੱਗੋਂ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿ ਗਿਆ ਸੀ ਫਲਾਣੀ ਪਹਿਲੀ ਮੇਰੀ ਵੀ ਫਰੈਂਟ ਵਾਲੀ ਦੂਸਰੀ ਮੇਰੀ ਤੀਸਰੀ ਆਉਂਦੀ ਵੇਖੀ ਹਿੱਸੇ ਪੈ ਜਾਣੇ ਕਿਸੇ ਨਾਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ ਮਿਲਾਦ ਦਾ ਮਹਿਫਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਕੇ ਚਲਾ ਜਾ ਪੁੱਤਰ ਇਹ ਖਿਆਲ ਕਰਨਗੇ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਤਾਂ ਆਖੇ ਕਹਿਣਾ ਉਹ ਤੇਰਾ ਪਿਓ ਮਹਿਫਲ ਕਰਾਉਂਦਾ ਸੀ ਤੂੰ ਵੀ ਕਰਾਇਆ ਕਰ ਨਾ ਲੈਣ ਵਾਲਾ ਤਾਂ ਹੋਏਗਾ ਨਾ ਚਲੋ ਕੋਈ ਰਿਸਕੇ ਹਲਾਲ ਵਿੱਚ ਉੱਧਰ ਵੀ ਲੱਗ ਜਾਣ ਹਲੀਮਾ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਆਪ ਵੀ ਮਾੜੀ ਕੁੱਲੀ ਵੀ ਮਾੜੀ ਕੀ ਕਰਾਂ ਹਾਰਿਸ ਚਲੀਏ ਹਲੀਮਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਆ ਫਰਮਾਇਆ ਪਰ ਮੈਂ ਸਵਾਰੀ 'ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਹਲੀਮਾ ਕੀ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਵਾਹਵਾਨੀ ਹਲੀਮਾ ਤੇਰੇ 'ਤੇ ਅੱਜ ਕਰਮ ਕਮਾਇਆ ਜਾਣ ਵਾਹਵਾ ਨਹੀਂ ਹਲੀ ਟਾਈਮ ਇਹਨਾਂ ਬੜਾ ਲੇਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਨਾ
वाहवानी हलीमा तेरे ते अज कर्म कमाया। मैं बड़ा वड्डा वास्ता पा के कहन लगा जे पढ़ लो ज़हरा पाक दा सदका अल्लाह दुआ कबूल फरमा ले तुहाडे सारयां दी। हसनैन करी मैन दा सदका कुर्सी ते बैठा को थले बैठा है। अल्लाह ज़हरा पाक दा सदका ज़हरा पाक दा सदका और मुस्तफा दी धी दा वास्ता पाया रद्द नहीं जांदा। बंदिया नूं पता ही नहीं हैगा ज़हरा पाक दा वास्ता दे के कह रहे हाथ उठा के कह लै करम हो जाएगा। वाह वाहनी हलीमा तेरे ते अज कर्म कमाया। वाह वाहनी हलीमा तेरे ते अज कर्म कमाया। जाना एक यकदा मुकद्दर जागया नसीब पूरे हो गए। ऐ बंदे ने फरमाइश की थी हुण हज़रत ख्वाजा वैसे करनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वैसे करनी हो जिन्हें बज़ाहरी नबी पाक का दीदार नहीं किया। वजह है तुहाडी बस बिल्कुल आखिरी बात है। हजरत वैसे करनी ने नबी पाक का ज़ाहरी तौर पर दीदार मकामे सहाबियत से फायज नहीं हो सके। आप खैरु ताबईन मुहद्दिसीन आइम्मा कराया कि आप ताबियां दे सरदार ने। हजरत वैसे करनी रजी अल्लाह तआला ना हजरत वैसे करनी रजी अल्लाह तआला वो हस्ती के नबी पाक दी ज़ाहरी हयाती दे विच मौजूद होंदे आ। हजरत वैसे करनी रजी अल्लाह तआला ना ने दो मरतबा या एक दिन मां दी लत्तां कुटदे पैणे लत्तां कुटदियां कुटदियां ना हजरत वैसे कर ही ना जिवें बंदा हौका नहीं लैंदा किसे दी याद विच। हिजर तेरा जे पानी मंगे मंगे है वैसे करनी रजी अल्लाह तआला एक दिन अपनी वालदा नूं लत्तां दबांदिआं दबांदिआं औका भरिआ है जिवें बंदे दी किसे दी याद विच जान निकलदी है औका भरदा है समझिआ जे मेरे जुमलिआं नूं बस आखरी ने। हजरत वैसे करनी ने औका भरिआ मां ते फिर मां है मां तों कुर्बान जावां कौन वैसे करनी। जिस वेले औका भरिआ मां ने दिल ते हथ रख के आख्या वैस की गल है कादा होका फड़े आई रोक कह लगे अम्मा लगता मेरी इंजी लग जानी है मैं इंजी मर जाए। मां मां ने उठा के वैस नू जल्दी नाल सीने नाल लाया छाला मरण तेरे दुश्मन मावां आंदियां छाला मेरे पुत्र नू कोजना होवे। हजरत वैस कहंदे ने मेरी मां सीने नाल लाया ला के फरमान लगियां तेरे दुश्मन मर जा तेनू पुत्रां कोजना होवे। हजरत वैसे करनी फरमाउंदे ने इमाम अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सलामत वजो फरमाया मां सीने नाल लाया कादा गम खादा जा रिहा है कादा दुख आ गया है अम्मा की दसा जिस माही का कलमा पढ़िया है वो सुनया मदीना शरीफ अंदर वसदे पए ने वो सुनया मदीना पाक अंदर रहंदे ने अम्मा की दसा बड़ा दिल करदा है रब दे माही नू मुलाकात करके आवां रब दे माही दा दीदार करके आवां। हजरत हजरत वैसे करनी इतनी बात की मां कह लगी वे पुत्रा रो ना एडा गम ना कर जा मैं तेनू इजाजत देनी आ जा रब दे माही दा दीदार करके जा। हजरत वैसे कर नहीं गए मुख्तसर कर रहे घर गए दरवाजा खड़काया कौन आया हजरत
पातशाह सिद्धिक आया आके फरमान लगिया कौन आया है, कह लगा कुछ होवा ते दसा कौन आया, कुछ दसा ते मैं कौन आ। बंदे दस दे ना मैं कौन आ, वैसे करनी दे प्यार तो कुर्बान रत, वैसे करनी कह लगे की दसा मैं कौन आ, मिट्टी कट्टा बाल बिखरे बुरी हालत, हजरत वैसे करनी खड़े हो गए। आयशा सिद्दीका फरमान लगी हैं किन्नू मिलना है, नबी पाक ने सरकार ते घर नहीं, सरकार ते तबलीग वास्ते बाहर गए रहे। वैसे करनी दी चीख निकल गई, फिर रोंदिया कह लगे माँ जी साइड ते होया जे वह वेड़ा ते वेख जावा जिथे अल्लाह दा कुरान नाजिल होंदा है, वह वेड़ा ते वेखा जिथे अल्लाह दा कुरान नाजिल होंदा है। रात इस मुहब्बत को कौन समझ सकता है, हजरत वैसे करने की चीखा जगह जगह सरकार का वेड़ा चुनते हैं, प्यार करके चले गए। सरकार नबी पाक अलैहि सलाम तशरीफ ले आए, फरमाया वो आशा है मेरी प्यारी आशा, कोई आया सी? आशा सदीका नहीं आखिया सरकार, फरमाया कोई आया सी? हाय खुरम आशमी अल्लाह तेरी वालदा दी बख्शी फरमाए। हजरत वैसे करनी सरकार अली इतना जुमला फरमाया, आशा सदीका तारफ करें यार सुन, हाँ एक बिखरे बाला मिट्टी कट्टा पिया होया, कपड़े तो टांके लगे हुए, पैर जुत्ती भी नहीं, पैर दियां दियां फटिया हुई सन यार सुन। मेरी सरकार फरमाया साहबा जी सोना, फरमाया दौड़ो मेरा अवैस आया, फरमाया दौड़ो मेरा अवैस आया। साहबा के नाम गए देखा नहीं मिले, अदरत वैसे करनी वापस आए, आके घर विच सिद्धा माँ दे कदमी लगे तो रोई जा रहे, पुत्र मिल आया, अम्मा मिल आया होंदा ते इंज ना होंदा, ओ मिलिया ही नहीं है। माँ आख्या कोई गल नहीं पुत्र, गम ना कर, सारा जमाना मुस्तफा दियां गल्लां करेगा, तकरीर छोड़ रहे हैं, सारा जमाना मुस्तफा दियां गल्लां करेगा, मुस्तफा साहबा जब आके तेरा ना लिया करेगा, तेरी माँ तेन दवाक दे के जा रही हो। नौजवान मैं एक अर्ज कर लगा, ऐ नौजवान कभी चोरी मोबाइल लेंदे हो, चोरी यारा रोटियां खवांदे हो, मापिया तो चोरी काम करते हो ना, कभी चोरी किसी के घर आटा भी भेज दिया करो यार, कभी किसी घर राशन भी भेज दिया करो, पता नहीं वक्त किवें दा साडे ते अपने ते आ जाए, कोई नेकी कीती होवे काम आ जाएगी। अज गरीब पिस गया परेशान है, असी गरीब का मजाक उड़ाने मारने उनके बच्चों मारने, क्यों मार रहे हैं वो यार, उनका की कसूर है, पैदा तो रब ने किया, तीन चार आने दे दिते ने तो उन्होंने संभाल के रखना, मखलूके खुदा की खिदमत कर, एक कदी सिकंदर या बादशाह नहीं नाल लैके गए, खाली हाथ लैके गए ने। आई बात समझ, गरीबों का ख्याल करो, हमसाए का खूब का ख्याल करो, खुदा रा अपने पहले मानला पिंड का ख्याल करो, अच्छे काम में मिलजुल के चलो, तनकीद नहीं, दो नंबरी भी नहीं कि उधर भी रल जा उधर भी रल जा, उन्होंने कदी ने माई मिलता जरा दो करा रांझा, इको पासा रहा नहीं रे खिड़े रखिया रांझा, इको पासे खड़े हो जाओ इंशाला नबी पाक का सदका। ये मुल्क के जितना मामलात है, ये जहरा पाक के पुत्रां का सदका, इस्लाम हाले बारहवीं इमाम माम महदी ने आना है, तुसी सिर मार छड़िया हले भाई बारहवीं इमाम आना है, आमद होनी जहूर होना है। कल भी दीन जहरा दे पुत्रा को सी, अगे भी दीन जहरा दे पुत्रा को रहना है, ते परेशान नहीं होना। जिदों अली दे लाला जहरा दे पुत्र इमाम महदी अले सलाम ने आना है, इस्लाम इस्लाम होना है, दीन दीन होना है, कुफर मिट जाना है। ते इस वास्ते अपने आप नूं उस सफ शामिल ना करो कि मैं तो चावल खान गया सा, मैं तो चाह पीन गया था, मैंने आवाज मार ली, नहीं एक पासे खड़े हो जाओ, दीन वाले पासे खड़े हो जाओ, इंशाल्लाह दीन तुहाडी कंड नहीं लगन देगा, इंशाल्लाह दीन तुहाडी कंड नहीं लगन। नबी पाक दा सदका ओ दरख्त खड़े आखिर बैठे सारे बेली पिंड वाले, अल्लाह तुहानू आबाद रखे, अल्लाह तुहानू शाद रखे, अल्लाह तुहानू आले मुहम्मद दा गुलाम रखे। वो आले मुहम्मद दा नाम लिया तो एक शेर भी पढ़ दे, मैं तुहाडी याद जे पढ़ लईए ते आले मुस्तफा वो है मेरे मुस्तफा, फरमाया कुरान और अहले बैत छड़ के जा रहे हैं, असी कुरान नू भी मानने हैं, असी अहले बैत भी साग हाँ, जिन्हें अहले बैत नू नहीं मनना, कुरान नमाज पढ़ जिन्ना मर्जी पढ़ता रहे फारग है,
ओए ज़हरा पाक दे पुत्रां दा गले च पट्टा पाना पाएगा। नकीब साहब अब्दुल कुद्दूस साहब ने शेर पढ़िया बड़ा अच्छा मेरे देने च नहीं, उन्हें कहा यजीद बन रहे हैं अज भी बनते पैण बंदे तो मौल दियाँ किताबा लिख दी यजीद फलां फलां, सानू की लोड़ है भाई करन दी, जिन्ना जाना अल्लाह करे उनका हशर यजीद नाल होवे ते असी जदों उठिए मरिए तेरी मेरी जनाजा चार पाई जांदी होवे ते लोग इशारा करके कहण है आ मलक हबीब साडे नाल लाहौरों आया है, बच्चे बच्चे नूं जिथे मैं बैठा उत्थे बहुत सारे मामलात हैं लाहौर खालक दे विच, पर असी इंशाला दो लोग आते जी हले बैद का जिक्र नहीं करते, सदाम नूं पता है हर गली हर मुहल्ले गज बज के कीता है। मैं भाई ये भावें किसी अपने पीड़ होंगी होंगी जाए इन्हों तो बगैर तो गुजारा ही नहीं, ये मालक ने आशमी इस गल तो बड़ा खुश होंदा है। मैं तकरीर जुमला अचानक तरफों मैं क्या जन्नत दे मैं क्या तो मालक ने तो तुझे सिर मार दिता है मालक नहीं है ओ कुर्सी से बैठा सफेद कपड़े ला भाई भी हाथ उठा के सारे इजहार करो मिलके अपनी मोहब्बत का इजहार करो। अजमत आले नबी भूल ना जाना लोगों, अजमत आले नबी भूल ना जाना लोगों, अजमत आले नबी भूल ना जाना जाना। ओ मंजी ते बैठे पिछले तुहाडे वास्ते कथा पेश कर लगा ते उच्ची बोल दे आजो मिलके बोलो अजमत आ ले नबी भूल ना भूल ना, रूह और कल्ब की ये प्यास बुझा देती है, वाह वाह वाह, रूह और कल्ब की ये प्यास बुझा देती है। सुनिया जे बोलिया जे अगर खड़े हो सके तो खड़े हो जाया जे बोलिया जे सुनो, रूह और कल्ब की ये प्यास बुझा देती है, अरे रूह और कल्ब की ये प्यास बुझा देती है, अरे फातिमा जहरा के बच्चों से मोहब्बत कर लो ये वफादार को आकाश बना देती है। जनादा जांदा होना है मेरी गली होनी मेरा जनादा जांदा होना है, जनाब हजरत साहब का मोहल्ला होना उतो जनादा जांदा होना है, लोग तेरी मेरी चार पाई वाले इशारा करके कह, लोग तेरे मेरे चार जनाजे वाले इशारा करके कह कि जब फरिश्ता मेरी सारे संगियां दी हाजरी नूं कबूल फरमाए, दुनिया आखरत अंदर अल्लाह भलाई अता फरमाए, नेकियां दे ज़खीरे अता फरमाए, साढ़े भाई मोहसिन अल्लामा शहबाज़ रिज़वी साहब नूं अल्लाह होर बरकतां और इज़्ज़तां नाल मालामाल फरमाए, और जितने उलमाए
इंशाला अल्लाह नबी पा मिलाद सुखो इंशाला। मां का एक तरीक रहा है कि फरमाया कि पुत्र ना आता हो तो नबी पाक का मिलाद सुख लो तो नीयत कर लो पुत्र का नाम मुहम्मद रखना या अहमद रखना ये नीयत करो इंशाला सहारा पाक के बाबा का मिलाद करावगा और सोहना करावगा। ब्याह कराना हो फिर गज बज के कराते हो ना कि पता लगे बरा तो जो तुरा पुत्र दे तो फिर इंज का मिलाद कराना कि पता लगे कि पुत्र होया है। है अल्लाह नबी पाक का सदका आमीना पाक का सदका और आमीना पाक के लाल का सदका अल्लाह औलादे मुबीना अता फरमा दे और बेटे जैसी नेमत अता फरमाए। जितने बे औलाद ने साढ़े दोस्त नासर भाई अल्लाह उन्होंने भी बेटे जैसी नेमत अता फरमाए और मलक अपना नौमी तो साउथ अफरीका आंता है अल्लाह उन्होंने भी बेटे जैसी नेमत दे। सारे बेली सगना अल्लाह बरकत अता फरमाए। हजूर नबी पाक का सदका करके सारे अहबाब ने अल्लाह पाक दोवें इल्तिजावां कबूल फरमाए। वमा अलैना।